नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल देसी धमाल पर। आज हम बात करने जा रहे हैं एक दुखद घटना की, जहां छिंदवाड़ा जिले के छोटे छोटे मासूमों की जान एक सिरप ने ले ली। जब हम कहते हैं दवा, तो उम्मीद होती है कि वह ठीक करेगी, लेकिन क्या होगा जब वही दवा जहर बन जाए। इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे कि कितने बच्चे मर गए, क्या हुआ, कौन दोषी हो सकता है, प्रशासन की इसमें चूकें क्या हैं और हम स्वयं कैसे सावधान रह सकते हैं। घटना की शुरुआत लगभग सितंबर 2025 से हुई। छिंदवाड़ा जिले के बच्चों में अचानक किडनी फेलियर, लीवर फेल, मस्तिष्क संबंधी लक्षण दिखे। रिपोर्ट के अनुसार इन बच्चों को कोल्ड्रिप नामक कप सिरप दिया गया था, जो बाद में विषैला पाया गया। यह सिरप श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स, जो तमिलनाडु की कंपनी है, के द्वारा उत्पादित किया गया था, जो बाद में विषैला पाया गया। प्रयोगशाला जांच में पता चला कि इस सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा 48.6% पाई गई, जो अनुमति से बहुत ज्यादा है। शुरुआती रिपोर्ट में कहा गया कि 6 बच्चों की मौत हो गई और कई अन्य अस्पतालों में भर्ती हुए, लेकिन जैसे जैसे जांच आगे बढ़ी, मृतकों की संख्या बढ़ती चली गई। समाचारों के अनुसार मध्य प्रदेश में अब तक 21 बच्चों की मौत दर्ज की गई है। छिंदवाड़ा जिले में लगभग 8 मौतें तुरंत रिपोर्ट की गईं। अन्य जिलों जैसे बैतूल और पांडुर्ना में भी कुछ मौतें दर्ज हुई। प्रभावित बच्चों की उम्र लगभग 1 से 5 वर्ष के बीच थी। अस्पतालों की स्थिति तनावपूर्ण रही। कई बच्चों को नागपुर, जबलपुर आदि बड़े अस्पतालों में स्थानांतरित किया गया। एक स्तरीय रिपोर्ट कहती है कि छिंदवाड़ा से भेजे गए सिरप नमूनों को साधारण डाक से भेजा गया, इमरजेंसी ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ। सरकार ने 433 बोतलें जब्त की। इनमें से 222 बोतलें पहले ही बेच दी गई थी। राज्य सरकार ने कोल्ड्रिप सिरप को पूरे मध्य प्रदेश में बैन कर दिया। सबसे प्रमुख संदिग्ध है श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स, जिसने कोल्ड्रिप सिरप का निर्माण किया। इस कंपनी के मालिक एस रंगानाथन गिरफ्तार किया गया। आरोप है कि निर्माण कब प्रक्रिया में नियंत्रण मानकों का उल्लंघन, कच्चे रसायन की गुणवत्ता खराब हो सकती है। अन्य संभावित दोषी डॉक्टर, चिकित्सक जो इस सिरप को बच्चों को दिया। उदाहरण स्वरूप डॉक्टर प्रवीण सोनी नामक एक डॉक्टर पर एफआईआर दर्ज की गई है। राज्य दवा नियंत्रण, फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन, सीडीएससीओ आदि नियंत्रण एजेंसियां, उन्होंने समय रहते कार्रवाई क्यों नहीं की? स्थानिक अधिकारी, स्वास्थ्य विभाग जैसे कि जिला स्वास्थ्य अधिकारी, चिकित्सा विभाग, क्या ये लापरवाही में शामिल हो सकते हैं? आपूर्तिकर्ता और सौदागरों जिन्होंने इस सिरप को स्थानीय स्तर पर वितरित किया, नियामक चयन में भ्रष्टाचार या लापरवाही। उदाहरण स्वरूप नमूने भेजना, डाक से करना, लैब परीक्षा में देरी करना। सरकार ने एफआईआर दर्ज की है कंपनी के खिलाफ और डॉक्टर के खिलाफ। पुलिस ने मालिक को चेन्नई से गिरफ्तार किया। ऑपरेशन मिडनाइट नामक ऑपरेशन के तहत एस रंगानाथन को गिरफ्तार किया गया है। 4 मंत्रालय, राज्य सरकार और केंद्रीय एजेंसियां इस मामले की जांच कर रही हैं। राज्य सरकार ने सभी स्टॉक को जब्त किया, बिक्री पर रोक लगाई, विशेष जांच टीम बनाई है, लेकिन परिवारों को अभी तक
पूरा मुआवजा नहीं मिला और दोषियों को सजा भी बाकी है। अनगिनत परिवारों का दुख, छोटे बच्चों का जाना, भविष्य अधूरा, यह क्या है? कई बच्चे अभी भी अस्पतालों में भर्ती हैं, किडनी और लीवर की समस्या से जूझ रहे हैं। 1 साल का प्रतीक नामक बच्चा पूरी तरह स्वस्थ हुआ, यह एक सकारात्मक संकेत भी है। परिवारों की मांग क्या है? न्याय, मुआवजा, कड़ी सजा और भविष्य में ऐसी घटना ना हो, ये परिवार चाहते हैं। सावधानियां क्या रखनी चाहिए? कभी भी बिना जांचे माने सिरप या दवाइयां ना लेना। यदि दवा लेने के बाद कुछ लक्षण जैसे उल्टी, कमजोरी, मूत्र कम आना आदि दिखें तो तुरंत डॉक्टर या चिकित्सा को दिखाएं। दोस्तों, यह घटना सिर्फ एक त्रासदी नहीं है, बल्कि चेतावनी है। अगर हम ना जागे, अगर हमारी व्यवस्था लापरवाही बनी रही, तो और बच्चों की जान भी जा सकती है। इसलिए हमको कोई भी दवाई या सिरप बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना है। और डॉक्टर क्या, ये लापरवाही आप देख रहे हैं। बस दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।